यार बिरयानी के एंड में ये जो चावल होते हैं ना, ये बेचारों को कोई नहीं खाता, इतना इग्नोर्ड फील करते हैं ना ये। तो मैंने सोचा आज इनके लिए कुछ स्पेशल करते हैं। तो एक बॉल चावल लीजिए और इसे ग्राइंडर में डाल के इसमें पानी का 1 कप शामिल कर लीजिए। 3 चाय के चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कीजिए। 3 ही चाय के चम्मच इसमें बेसन ऐड कीजिए। आधा चम्मच जीरा डाल लीजिए। 1 चाय का चम्मच सूखा धनिया डाल लीजिए और इसमें 1 चाय का चम्मच लाल मिर्च डालें। 1 चाय का चम्मच नमक ऐड करके इसे ग्राइंड कर लें। 1 चुटकी जर्दा रंग ऐड कर लीजिए। इसको मिक्स करके फिर इसको एक थैली में डाल लें और इसे अच्छी तरह से ऊपर से पैक कर दें। और फिर कॉर्नर से एक छोटा सा कट लगा के आप इसको इस तरह से फ्राई कर लीजिए। कसम से ये इतने क्रिस्पी और इतने टेस्टी बने हैं। आप शाम की चाय के साथ खुद भी लीजिए और अपने बच्चों को भी खिलाइए। बाय बाय।